Thank you, gentlemen. A very good evening to one and all present here. I deem it a great honor to introduce the guest of honor of today's valedictory function, Professor Yogesh Upadhyay, to all of you. Professor Yogesh Upadhyay is the head of the School of Studies in Management, Jivaji University, Gwalior. He has been an exemplary scholar, having specialized in fields like consumer decision modeling, business analytics, management, and others. He has more than 60 published papers in national and international journals. His papers have been accepted and presented nationally at IIM Ahmedabad, ISB Hyderabad, IIM Bengaluru, and internationally at many universities, including Harvard. His papers are accepted by premier associations like American Marketing Association and Association of Consumer Behavior. He has received many awards for his contribution in the field of academics. One of them is Best Business Academic of the Year Award for the year 2007 by Usmania University, Hyderabad. He is a showcase of multiple portfolios. During his career, he has been acknowledged for his teaching skills, institution building, innovations in higher education, interdisciplinary approach, research, training, and educational administration. He has participated in setting up two universities unique in their respective portfolios and evolving two colleges of repute till date. He has served these universities in various capacities, varying from professor, head, dean, comptroller, chairman, board of studies, director, nodal officer, up to be set up university, pro vice chancellor and vice chancellor. He has played a very vital role during inspections of NAC, UGC, NCTE, DCI, NCI, and IU, and other regulatory and accreditation bodies. May I now request our worthy guest to share his valuable thoughts with us. Please, sir. Very good evening to one and all. Very esteemed IG of the region, Sri Anandji, Professor Bhakar, Sri Vaishyaji, Megha Ma'am, Abhrayji, Senior Professor Sitting Professor Namita Garima, and other fellow professors. Today's suggestion है prestige के लिए जो organize करते हैं इस तरह के program भूखे में वो sparkles लगवा लेते हैं तो वो sparkles जो है पूरे शरीर पे लग जाते हैं वहां बैठे बैठे भूखे से वो transmit हो जाते हैं और उसके बाद घर पे सफाई देते देते ये कहां से आ रहे हैं अरे हर बार होता है प्रेस्टीज पे जब भी जाओ घर पे आप चाय पीने का मूड हो या कुछ भी हो बातें करने का सबसे पहले सफाई दो कि स्पार्कल काम में है तो मेरा रिक्वेस्ट है जब भी आप भूखे बनवाए तो स्पार्कल्स जो है कम से कम रखें जिससे कि वैवाहिक जीवन जो है सुखद हो Second important thing that I like to share with you, मैं यहाँ पे बोलने आ रहा था तो अनिल जी ने मुझे टोका तब वैश्य जी बोल रहे थे he was speaking. उन्होंने कहा एक्सपीरियंस के सामने कुछ नहीं होता एक्सपीरियंस इज एवरीथिंग तो मुझे लगा मुझे उठना भी चाहिए कि नहीं चाहिए Should I even raise to speak anything? फिर मेरा हौसला इतने बढ़ाया What's the good name? देवेश शर्मा जी ने कि नहीं नहीं आपने भी कुछ थोड़ा बहुत सर्विसेज में एक दो यूनिवर्सिटी एस्टैब्लिश की है दो चार कॉलेज एस्टैब्लिश किए हैं तो मुझे याद आया नहीं तो मेरी हवा अनिल जी ने निकाली थी और वो वैसे भी पुलिस वाले हैं तो हवा स्क्वायर निकल जाती है तो ऑन दिस लेटर नोट मेरे ख्याल से इट्स अ ग्रेट अकेजन टू ऑल ऑफ यू ये वर्कशॉप और ये सब एक कॉम्बिनेशन है व्हाट यू हैव बीन गोइंग थ्रू फॉर लास्ट
1 year, मेरे को तो लगता है हर दिन, आई डोंट कंसीडर कि वर्कशॉप अलग से 10 दिन होनी चाहिए, मेरे को तो लगता है हर दिन वर्कशॉप है. इट इज अप टू अस हाउ मच माइलेज वी ड्राइव फ्रॉम इट. Why every day should not be workshop? I am of a very different school of thought. मैं ये नहीं मानता हूँ कि स्पेशल कंपार्टमेंट वर्कशॉप का होना चाहिए. ये वर्कशॉप का कंपार्टमेंट इसलिए है कि पिछले 1.5 साल से शायद हमने उसको प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं किया. एवरी डे वी शुड यूटिलाइज एक्चुअली बिकॉज देयरफॉर ऑल दीज वर्कशॉप आर बीइंग गिवन. इंग्लिश की बात हुई, बहुत सारी बात हुई, एंटरप्रेन्योरशिप की जो बात वैश्य जी ने कही, आई बिलीव दैट सीके प्रहलाद, यू मस्ट हैव हर्ड द नेम ऑफ दिस प्रोफेसर, लेट प्रोफेसर सीके प्रहलाद, विद मिशिगन यूनिवर्सिटी. He has written a very wonderful paper on dominant logic. There should be a dominant logic of every institution extrapolated from his that particular very seminal article. I'll extrapolate. There should be a dominant logic in the life of institution. There should be a dominant logic for institution also. Entrepreneurship hai, hona chahiye. मेरा पता नहीं, मेरे को एज ए वाइस चांसलर भी लगा, एज ए प्रोफेसर भी लगता है, और एक बहुत अच्छा सजेशन है एंड आई वाज थिंकिंग अबाउट इट. शुड आवर सिलेबस इज नॉट क्राफ्टेड इन दैट वे, ऑल वट एवर वी हैव टू टीच शुड इट नॉट बी टॉट इन अ डिफरेंट वे. द वे द लेक्चर्स आर डिलीवर्ड, द स्टडी मटीरियल इज शेयर्ड. इंस्टीट्यूशन में 2 साल क्यों रहना है, केवल 1 ही साल रहो, 1 साल तो वहां रहो ना शॉप फ्लोर पे. यू शुड इंटरेक्ट विद एटलीस्ट 100 entrepreneurs. द होल सिस्टम हैज टू चेंज. वंस वी मेक एंटरप्रेन्योरशिप अ डोमिनेंट लॉजिक, इट वोंट बी फॉर एन स्पेसिफिक इंडिविजुअल, दैट इट बिकम्स अ डोमिनेंट लॉजिक फॉर स्पेसिफिक इंडिविजुअल. दैट डोमिनेंट लॉजिक प्रिसाइसली शुड फॉर द इंस्टीट्यूशन. And everything, all the processes which goes in academics should be customized accordingly. If we are able to do so, nothing like it. Nikrist chakri aur pata nahi jo jo bhi kaha ho, main Nikrist to nahi manta hu. Isliye nahi manta hu ki aap apne mehnat ka agar paisa le rahe ho to kuch Nikrist nahi. If you are toiling, to mere ko nahi lagta uska rehega. Dusra ek aur Anand ji ne bahut achhi baat kahi. 2-3 students aaye saath mein. उनको जैसे ही आईजी सर ने कहा थोड़ा कि ये बताओ, आप तो गैप्स बताओ, तो क्या अच्छा रहा ये बताओ, वो फंबल कर गए. या जो स्क्रिप्ट लिख के आए थे जो रामानंद सागर जी ने दी होगी उनको, तो वो स्क्रिप्ट अपनी 2 लाइन की पढ़ी और वापस जाके, आप तो बहुत राइटर्स हो गए, हम लोग के टाइम पे वही सब चलता था, रामानंद सागर वगैरह. Vice President of Google was asked the same question. How do you recruit people at your industry? So one of the traits which he suggested was emergent leadership. Jab jaisa occasion ho, can we stand to that occasion? Ya occasion aaya, fir ghabra gaye, yaar is tarah bhi training to le li thi. Are training lene ka pura antar tha aapke 1.5 saal ke. Where were you? Why didn't you convert every day which you spend in this institute as a workshop? Every day you should have come with 50 queries. Why you are making life of the teacher easy? I every day ask my student to make my life as tough as possible by raising as many as queries in the subject concept. Second important from that interview, I would like to narrate is, एक मेरी MS के जो student थे, उनसे बात हो रही थी US University में. तो रिक्रूटमेंट की बात हो रही थी, उन्होंने कहा क्या चेक करते हो आप, वो एमटेक के वहां एमएस बोलते हैं, एमटेक नहीं बोलते हैं. उन्होंने कहा क्या चेक करते हैं आपका इंटरव्यू लेते हैं तो, उन्होंने कहा लैंग्वेज, कितनी सारी लैंग्वेज पढ़ी है, ये पढ़ी है, आईटी के स्टूडेंट, कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट है, आईटी वाईटी तो वहां उस तरह से नहीं बोलते हैं उसको. तो उन्होंने कहा दे डोंट चेक एनीथिंग, दे ओनली चेक वेदर वी हैव एबिलिटी टू लर्न, दैट इज सिंपली दे चेक. इफ वन हैव द एबिलिटी टू लर्न, दे आर then they are confident that they can teach anything to them. They will be able to align them with what companies require. Learning on the fly. That is very important. आप गेट से यहां तक आए, क्या चीजें देखी आपको? आपको ये देखा कि ऊपर प्रेस्टीज के ऊपर एक कवर है, कितने लोग वहां पर हैं, किस तरह से खड़े हुए हैं,
are we deriving meaning from the context where we are, wherever we are moving? Have all of us had the ability to learn in this life? Jahan bhi move kar rahe. So, I am only serving you few minutes. What one of the vice presidents said so. अभी एक लेटेस्ट और इंटरव्यू आया है, वो उससे भी मजेदार है। अब जो चेंज आया है रिक्रूटमेंट सिनेरियो में, ये जो डिग्री का संबंध है ना नौकरी से और इससे, ये बड़ा चैलेंजिंग है। आपको एक थोड़ा सा एक बाहर के कंट्रीज का, डेवलप्ड कंट्रीज में एक अगर फिफ्थ क्लास ग्रेजुएट भी है, जॉब का रिक्वायरमेंट है ये करना है, अगर उसमें डिग्री का रिक्वायरमेंट नहीं आपको ये करना है, फिफ्थ क्लास ग्रेजुएट भी करके, फिफ्थ क्लास भी करके आया होगा और जो ग्रेजुएट किया होगा, दोनों को काम कर सकते हैं, फिफ्थ बेटर कर सकता है, दे विल रिक्रूट ए स्टूडेंट ऑफ फिफ्थ क्लास आल्सो, इवन इफ ही इज, इफ ही वन हैज नॉट अटेंडेड एनी स्कूल। ये डिग्री का लिंकेज तो ट्वेल्थ पास ही हो, वो ग्रेजुएट ही हो, वो पीजी हो, वो यूनिकनेस तो यहीं पर है, और वो फिर आप लंबा चौड़ा उसका वो बनाते हैं। द पॉइंट इज दैट कैन यू वर्क, कैन यू डू इट, अगर कर सकते हो तो ठीक है, देयर इज नो सच फाउंडेशन कि ये डिग्री ही होनी चाहिए फॉर रिक्रूटमेंट। बहुत ही स्पेसिफिक केसेस होते हैं जब 19% के पास तो डिग्री नहीं है, फॉर्मल एजुकेशन ही नहीं है जो गूगल में काम कर रहे हैं। तो द पॉइंट इज दैट आप डिग्री का लर्निंग से कोई बहुत ज्यादा संबंध नहीं है। तो जितनी क्लास में स्टडी होती है उतनी ही बाहर भी होती है, आप कॉन्टेक्स्ट से कनेक्ट करने की कोशिश करो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट थिंग। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, थोड़ा सा मैं डिफर भी करूंगा, एंड इट इज ऑल अबाउट पैशन। पैसा पैशन नहीं, आई डोंट अग्री टू दैट, बहुत इंपॉर्टेंट होता है पैसा जीवन में, लेकिन मुझे लगता है खुश रहना उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट। आप जो करो, जो आपको अच्छा लगे, जो दिल करे, उस एरिया में जाओ, उस एरिया में काम करो, आपकी प्रोडक्टिविटी 10 गुना हो और खुश रहने के लिए काम करो। पैसा तो बाय प्रोडक्ट, वो तो आएगा ही, इसलिए पैसे की तो आप चिंता ही मत करो, पैसा जितना हो रहा है वो सब बाय प्रोडक्ट होके आपके पास आएगा। डू नॉट वरी अबाउट इट, फॉलो द पैशन, जो जहां जाना है ये करना है, फिर 24/7 वो यात्रा आपकी शुरू हो जाएगी, दिन रात आपको बिल्कुल वही एक दिशा दिखती रहेगी। वी हैव टू गो इन दिस वे। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, देयर इज नो शॉर्टकट फॉर सक्सेस, कोई शॉर्टकट नहीं। ये कौन बढ़ेगा करोड़पति का शो नहीं है लाइफ, इसमें बहुत टॉयल करना पड़ता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है। एक दो सक्सेसफुल होंगे हु हैव रीच्ड टू एनी एशल व्हिच दे एनविजन्ड एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम, कैन दे बी आवर रोल मॉडल। हमारे रोल मॉडल कॉमन आदमी रहेगा, सामान्य आदमी, उसे कितने साल में सक्सेस मिली, कैसे मिली, बिलीव मी देयर इज नो शॉर्टकट, आपको मेहनत करनी पड़ेगी और जितना आप मेहनत करोगे आउटकम उसी का कुछ एक्स होगा। So with these words, I congratulate Prestige Institute of Management. और मैंने यहाँ पे भी नौकरी की है Prestige में। तो I am with has been my alma mater. मैंने 2002 और 2003 I was here. I took a leave from my university. My something happened in my family, so I was trained in this institute 2 years. So I always feel privileged and proud to be in my alma mater, and I'm really thankful to Bhakir Saab and all the faculty members, and especially Megha Ma'am and Abhay Ji, who is organizing this workshop for the betterment of the students. Thank you one and all. And abhi Anil Ji aake sab ballon pe chhakka lagane wale hain. Thank you very much. Thank you so much, sir. Up next, I would like to